Don't breathe for tomorrow. हम कल के लिए सांस नहीं लेते हैं. You don't breathe for next moment. या अगले पल के लिए हम सांस नहीं लेते हैं. Jesus taught his disciples. और यीशु ने अपने चेलों को सिखाया. Give us this day our daily bread. और आज के दिन जो है हमारे आज की रोटी दे दे. He never said give us a monthly bread. उसने ये नहीं कहा कि महीने का रोटी दे दे. He did not say give us a yearly bread. या साल भर का दे दे. You have to handle your today. इसलिए हमें अपने आज को निभाना. You have to let go your past. अतीत को भूलना है. You have to trust God for future. और भविष्य के लिए परमेश्वर पर विश्वास करना है. The biggest challenge is your today. बड़ी चुनौती हमारा आज है. How many say amen? कितने लोग आमेन इस बात को? So what is Paul saying? पौलुस क्या कहते हैं? How do I handle my 2021? तो कैसे मैं मेरा 2021 को निभाऊंगा? Forgetting 2020. 2020 को मैं भूल जाऊंगा. And now future. और भविष्य में I press forward. तो उसकी ओर मैं बढ़ता हूँ. To fellowship with the Holy Spirit. पवित्र आत्मा की संगति में. That's the word for you and I. यही वचन आपके लिए मेरे लिए है. You need and I need the presence and the power of the Holy Spirit. तो मुझे और आपको जो है परमेश्वर का पवित्र आत्मा का सामर्थ्य की जरूरत है. Power will only come when the person is there. और सामर्थ्य तभी आता है जब वो व्यक्ति वहां पर है. कितने लोग हाँ कहते हैं इस बात के लिए? Hello. If the president of the country comes here. यदि देश का अध्यक्ष यहाँ आता है, 3 months before people come and check everything. और 3 महीने से पहले जो लोग आके यहाँ पर सब कुछ चेक करते हैं, 24 hours before many others will come. और 24 घंटे पहले और भी कुछ लोग आएंगे, 5 minutes before many others will come. और 5 मिनट पहले और कोई लोग आएंगे. You see the aura of his presence and power. हम देखते हैं उसका सामर्थ्य जो गुरूर है उसको यहाँ पर देखते हैं. But when he comes, जब वो आता है, you can't be seated. हम बैठ नहीं सकते. You can't just be biting your nails. या हमारे उंगली चबा के you can't be doing your own thing, WhatsApping. या अपना WhatsApp में नहीं रह सकते थे. You are aware of the entrance of the president. और हम महसूस करते हैं कि अध्यक्ष यहाँ पर आया है. I'm not talking of the president of a country. हम एक देश के अध्यक्ष के बारे में नहीं कहते. I'm talking of the president of the universe. लेकिन जो जगत का अध्यक्ष है उसके बारे में हम कह रहे हैं. Listen carefully. ध्यान से सुने. President of the universe is the Holy Spirit. और पूरे सृष्टि का अध्यक्ष जो है पवित्र आत्मा है. The best person who can work in the most dangerous, most dark area is the Holy Spirit alone. और सबसे अच्छा व्यक्ति अगर कोई है जो खतरनाक समय में काम कर सकता है वो सिर्फ और सिर्फ पवित्र आत्मा. I cannot do it. मैं नहीं कर सकता हूँ. You cannot do it. आप नहीं कर सकते. Our ability cannot do it. हमारी ताकत नहीं कर सकती है. Our wisdom cannot do it. बुद्धि नहीं कर सकती है. Our money cannot do it. पैसा नहीं कर सकता है. Nothing can. कुछ भी नहीं कर सकता. That's what the scripture says, Zechariah 4:6. इसलिए ज़करिया 4:6 में लिखा है. Not by might. ना ताकत से. Not by power. ना बल से. But by the Holy Spirit. लेकिन पवित्र आत्मा के द्वारा. Now look at the book of Genesis. तो उत्पत्ति हम देखते हैं. There was darkness. अंधकार था. Earth was absolutely dark. और पृथ्वी जो है पूरी अंधकार से भरी. It was full of void. बेडोल थी. There was confusion. गड़बड़ी थी. Now maybe your life 2020 has been like that. हो सकता 2020 में आपका जीवन ऐसे था. There was chaos. और गड़बड़ी थी. It was void. बेडोल था. Nothing was really happening. कुछ भी नहीं हो रहा था. But forget your past. लेकिन अतीत को भूल जाएं. But if you pursue the Holy Spirit. लेकिन यदि आप पवित्र आत्मा का पीछा करोगे. And say, Lord, I need you more. और कहोगे कि प्रभु मुझे anoint me afresh. मुझे अभिषेक करने फिर से. Come on, Lord, give me more. और मुझे और चाहिए प्रभु. As the deer pants for the water, so my soul. जैसा हिरण पानी के लिए हांफती है वैसे मेरा आत्मा तेरे लिए हांफता है. If you build that appetite, यदि आप उस भूख को बनाए रखो, for the presence of God, पवित्र आत्मा के ऊपर, for the presence of the Holy Spirit, पवित्र आत्मा के ऊपर, Lord, I need you more. मुझे आपकी और जरूरत है. More than the gift, और उस तोहफे से बढ़कर, more than the gift, तोहफे से बढ़कर, more than the healing, चंगाई से बढ़कर, more than deliverance, छुटकार से बढ़कर, more than anything else, और किसी बात से बढ़कर, I need the presence of the Holy Spirit. Now listen carefully. सुने ध्यान से. In the midst of confusion, और इस गड़बड़ी के बीच में, in the midst of void, और इस बेडोल के बीच में, in the midst of all destruction, और जो भी परेशानी उसके बीच में, when the Holy Spirit came, जब पवित्र आत्मा आए, number one, पहली बात, when the Holy Spirit comes, जब पवित्र आत्मा आता, you hear the voice. आप एक वाणी को सुनते हो. Let there be light. और रोशनी हो. Today you can't see it. आज हम देख नहीं पा रहे. But when you allow the Holy Spirit to come, लेकिन जब आप पवित्र आत्मा को बुलाते हैं, forgetting your past, अतीत को भूलकर, and say, Holy Spirit, I need you. और कहते हैं कि पवित्र आत्मा मुझे आपकी जरूरत है. You will hear the voice of the covenant. आप उस वाचा का वाणी को आप सुन पाओगे. What is the voice of the covenant? और वाणी क्या है? I will lead you. मैं तुम्हें अगुवाई करूंगा. I will guide you. हमें तुम्हारे मार्गदर्शन करूंगा. I will teach you. सिखाऊंगा. Lead you.
अगुवाई करूंगा, गाइड यू, मार्गदर्शन, टीच यू, और सिखाऊंगा. गाइडेंस इज डिफरेंट देन टीचिंग. और जो अगुवाई जो है शिक्षण से अलग है. गॉड वांट्स यू टू मैच्योर इन द स्पिरिट रियल्म. परमेश्वर चाहता है कि हम आत्मिक दौर पर जो है समझदार बने. व्हाट इज द स्पिरिट रियल्म? आत्मिक स्तर क्या है? इज डिफरेंट देन एवर बिफोर. वो पहले से नहीं है.